तुझ से मिलना पुरानी दिल्ली में, छुड़ आई निशानी दिल्ली में, पल्व माला भेतलब तेरी मेरी कहानी दिल्ली में ओहो काली कमली वाली को यादगर के, तेरे काले काले नैनों की कसम खाते हैं तेरे काले काले नैनों की बलाए ले लू, तेरे काले काले नैनों की दुआए दे दू, मेरी जाने ओदास है, होटो पे प्यास है, आजारे, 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 ओ तेरे बात में की नाम की कुशिबू है, तेरा आना भी गर्मी ओ कीलू है, ओ मेरी अंगडाई ना तूटे दुआ जा, ओ कजरारे, कजरारे, तेरे काले काले मेला फिल्म, बंटी और बबली, और इसे लिखा है गुलजार साब ने कवाली होकर भी इतनी खूबसूरत परिके से सिर्फ गुलजार साब दे लिख सकते है I'm great great fan of गुलजार साब आएए, आज इसी गाने को recreate करते हैं, इंग्लिश में इस पर भी real बन गई है, check it out गुलजार साब कहते है, ओ, तुमसे मिलना पुराने दिल्ली में चोड़ा है निशाने दिल्ली में तुमसे मिलना पुराने दिल्ली में I met you in old Delhi, I left mark in old Delhi मतलब, जब भी मैं तुम मिला था, कुछ मार कमाने, कुछ यादे छोड़ के गया था ओ, तुमसे मिलना पुराने दिल्ली में चोड़ा है निशाने दिल्ली में पलने मानी दारा बेतलब तेरी मेरी कहानी दिल्ली में पलने मानी दारी बेतलब इसका मतलब है, our meeting was like a carpet of mummers. सब यादे, एक कार्पेट में बंद है, ऐसलिए तेरी मेरी कहानी दिली में. We had a great love story in Oori Delhi. मतलब, दिली में हमारी प्रेम कहानी शुरू का. Oh, काली कमली वाली को याद करिके, तेरे काले काले नैनों की कसम खाते है. I just remember your black eyes, and I swear, when I see your black eyes, I swear, कसम खाते है. तुमारे काले काले नैनों की बलाएं ले लू. बलाएं मतलब, problems. I want to check all the problems which is created due to your eyes. तुमारे काले नैनों की बज़ से, जो भी problems create होते हैं, वो सम मुसीबते मैं लेता हू. काले काले नैनों की दुवाएं दुवाएं मतलब, I pray to God, please, please, save her eyes. Black eyes. बगवान को ये प्राचना करता हूँ, ये काले नैना जो मेरी जान उदास है, होटों पे प्यास है, आजारे, आजारे, आजारे. मेरी जान उदास है, I feel so sad, होटों पे प्यास है, my lips are so thirsty, आजारे, come, come, come to me. वो तेरे बातों में की नाम मुकी कुशबू है, तेरा अना भी गर्मी उकीलू है. की नाम की खुशबू, मतलब वो पान होता है न, वो पान वाले बेटल लीफ को की नाम बोला जाता है. वो तेरे बातों में की नाम की खुशबू है, तेरा अना भी गर्मी उकीलू है. गर्मी के मौसम में जो हवा आती है, उसे लूख यहा जाता है. लूख का मतलब गर्मी के मौसम में जो हवा आती है. वह है, I'm not able to pandiculate, मतलब मेरी अंगडाई ना टूटे, I'm not able to pandiculate, तू आजा, ओ कजरारे, मिलते हैं, अगले वीडियो में